बजीज से ब्रीडिंग कॉलोनी में लेनी चाहिए या फिर एक एक सेपरेट अलग अलग करके ब्रीडिंग लेनी चाहिए? अब मैं आपको बताता हूँ कि किसको किस तरह से ब्रीड लेनी चाहिए। देखिए, अगर आपके पास बड़ी जगह है तो आप कॉलोनी में भी ब्रीड ले सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास बहुत ही महंगे पेयर हैं तो आप सेपरेट पेयर बाय पेयर ब्रीड ले सकते हैं। अगर आपके पास मुख्तलिफ वैरायटी के पेयर हैं तो जाहिर सी बात है, अगर आप उसको कॉलोनी में छोड़ेंगे तो वो अपनी पसंद से आगे पीछे कहीं भी लग जाएंगे। अगर आपके पास बहुत ही महंगे पेयर हैं तो सेपरेट रखें, और अगर आपके पास एक जैसे पेयर हैं सारे के सारे तो फिर वो आप कॉलोनी में ब्रीड रख के करवा सकते हैं।